So I'll just start with the session. We tried on the Zoom, but sorry, on Facebook. I don't know what happened. Yesterday night I tried. At that time it was working. Maybe because of my camera. So we'll be starting the session now because we have already been late. I'll also welcome my senior, Dr. Shabeel. He's from Kerala. Very nice person. Very good in diagnosis and he's into the session. Welcome you, sir. How are you? तो जल्दी से क्विक रिविजन कर देते हैं हम लोग कल का सेशन का. जैसे आज जो मेन हमारा पावरफुल टॉपिक है मैनेजमेंट, वील बी फोकसिंग ऑन दैट. स्पेशली जिसमें की पार्ट होगा हमारा स्प्लिन थेरेपी, विच वी कैन रूटीनली प्रैक्टिस आफ्टर दिस सेशन. ठीक है, अब जल्दी से क्विक रिविजन. क्लिक सबको समझ आ गया, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड द क्लिक, द मिस्ट्री बिहाइंड द क्लिक. ओके, क्रिपेटस समझ आ गया, एसोसिएटेड फैक्टर्स वर वेरी मच क्लियर अलोंग विद इंटरनल डिरेंजमेंट विद रिडक्शन विदाउट रिडक्शन. ओके, वेरी मच क्लियर हेल्दी. एंड वी ऑल्सो शेयर्ड अ स्टोरी ऑफ टंकेश्वरी, यू रिमेंबर. तो स्टोरी ऑफ टंकेश्वरी विल हेल्प यू रिमेंबर ऑल द इवेंट्स विच कैन हैपन स्टार्टिंग फ्रॉम मसल पेन इन स्टेज वन फॉलोड बाय क्लिकिंग in stage 2 followed by retro discal tissue compression and displacement without reduction followed by complete disc displacement in which the closed lock is very common and the patient is unable to open his mouth because whenever he tries to open his mouth the retro discal tissues are compressed. ठीक है, in few patient as I mentioned due to the strong adaptability the retrodiscal tissues converts into a pseudo disc. So now moving on to the today's session, we also had a nice discussion on dislocation. ठीक है, तो इसमें management से just start होने से पहले I'll just add on few things कि जैसे हमने इंटरनल डिरेंजमेंट पढ़ा, सबलक्सेशन पढ़ा है, आई आल्सो टोल्ड यू अबाउट द पोस्टीरियर डिस्क डिस्प्लेसमेंट. समटाइम्स व्हाट हैपेंस, एक ऐड ऑन है व्हिच विल हेल्प यू अंडरस्टैंड इन दिस इफ आई विल शो यू इन अ वेरी सिंपल डायग्राम वन ऐड ऑन टॉपिक ऑफ डिस्क एडहेशन. Because very often you will find the term disc adhesion management this way. So, yeah. For example, in this joint, you can see the superior articular surface and the inferior articular surface. So, along with the articular surface, we can see the superior joint cavity and the inferior joint cavity. So, कभी कभी क्या होता है जो superior joint cavity होता है ना उसपे जो fluid होता है और ऊपर उसके जो articular surface होता है वो फ्लूइड के कम होने की वजह से एडेशन हो जाते हैं.
So sometimes what can happen, the disc can adhere to the top surface. So these are called articular adherences. So we'll start with the most powerful topic of the day, management. ठीक है? तो management में जैसे हमने बोला we study in detail the sprint therapy. तो before going to the management part, the main management part, I'll be focusing more on the non-surgical part. Okay? तो before this, what common things you should take care? सबसे पहली चीज education, because TMJ pain है, muscle pain है, patient stress में होगा मतलब the symptoms along with the symptoms he'll have issues with understanding the condition, because ज़्यादातर जो patients है must have visited to so many clinics but relief नहीं मिला है. और दूसरा ठीक है और दूसरा है हमारा उसको explain करना है सारा procedure जो उसको problem है very simple language में reassurance देनी है very important because before starting any therapy or any management you have to have a good connection between the patient and you so that he follows your instructions because if the associated factors are not removed while giving the treatment would not be affected as if in any therapies agar patient ko dimag mein ye nahi hai agar usko cheeze samajh hi nahi aayi hai to aap kuch bhi therapy doge wo nahi body isko adapt karegi so reassuring the patient explanation the procedure is very important followed by making him aware of the parafunction habit good sleep habits along with less stress each and every small things you should have to communicate with the patient then you can proceed with your basic drug therapy ye drugs basically will help in the initial acute symptoms okay especially analgesics and anti-inflammatory that we give routinely in our practice antispasmodics and muscle relaxant why not because the muscles will be in a spasmodic condition and very important chondroprotective and glucosamine जिसमें कॉन्ट्रोप्रोटेक्टिव मतलब जो आपके जो आर्टिकल सरफेस पे जो लाइनिंग्स है जो कार्टिलेज अटैच्ड है और जो फ्लूइड है सुपीरियर इंफीरियर जॉइंट कैविटीज है उसमें जो फ्लूइड का मेंटेनेंस और जो कार्टिलेज के मेंटेनेंस के लिए वी कैन ऐड सम सप्लीमेंट्स कॉल्ड ग्लूकोसामिन एंड कॉन्ड्राइटिन कॉम्बिनेशन बोथ ऑफ देम कैन बी गिवन इन कॉम्बिनेशन वेरी कॉमनली गिवन फॉर नी जॉइंट इश्यूज इन पेशेंट्स हु रन इन अ ट्रेडमिल और लॉन्ग मतलब ओल्ड एज पेशेंट्स में So these are the things which have a protective role. These, if we supplement initially only, for example, हमें पता है हमारा weakening ये है, we have some clicking and all, so we can supplement with them. They help in prevention of adhesions and other things associated with the superior joint cavity. ठीक है, they have a additive role, adjuvant role. Antidepressants, patient with psychological stress and other conditions. ज़्यादा TCA देंगे ट्राइसाइक्लिक एंटीडिप्रेसेंट और इमिटोप्रिलिन इज द ड्रग 10 mg वर्क्स गुड एट द टाइम ऑफ बिफोर स्लीप वी कैन गेट तो अब फिजियोथेरेपी तो अभी हमने एजुकेट कर लिया बेसिक ड्रग्स लिख दिया क्योंकि पेशेंट वांट सम मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन यू हैव गिवन दैट आल्सो तो अब फॉर एग्जांपल पेशेंट आया बहुत एक्यूट कंडीशन में जो ट्रिगर जोन्स है ट्रिगर पॉइंट्स आर पेनफुल ठीक है तो स्मॉल थेरेपीज आई विल टेल व्हिच कैन हेल्प इन रिलीविंग द पेन ठीक है तो फिजियोथेरेपी इज अ पार्ट बट मोर वील बी फोकसिंग ऑन द LL ट्रिपल एन टी थेरेपी ठीक है लो लेवल लेजर थेरेपी हाउ इट कैन हेल्प एंड अदर देन दैट व्हाट वी कैन डू तो फिजियोथेरेपी क्योंकि मसल्स इन्वॉल्व है जॉइंट इन्वॉल्व है तो फिजियोथेरेपी प्लेज अ गुड रोल तो इट इज नॉट ओनली अ सिंगल थेरेपी फॉर ट्रीटिंग TMJs लॉट ऑफ थिंग्स वी हैव टू मैनेज From the patient to medicines to the small exercises. Physiotherapy में क्या कर सकते हैं? Because now आपे clear हो गया है occlusion पढ़ के कैसे हमारी muscles hyperactive हो जाती हैं और कैसे हमारा disc या फिर orthopedic stability alter हो जाती है। ये सबको clear हो गया था occlusion में। When we read about the hit and slide condition in which initially when the tooth was in hit, तो occlusion नहीं हुआ था पर TMJ सही था। जैसे वो slide हुआ TMJ या फिर डिस्क हमारी पुल हो गई थी या कंडाइल की पोजीशन हल्की सी अल्टर हो गई थी बिकॉज़ ऑफ डिस्क डिस्प्लेसमेंट बेसिकली डिस्क चेंजेस हो गए थे तो हम ये सब कोरिलेट कर सकते हैं
फिजियोथेरेपी क्या रोल प्ले करेगी, स्पेशली इन हाइपर मोबिलिटी जॉइंट्स जिसमें हमने सबलक्सेशन लक्सेशन पढ़ा, उसमें अगर रीजन इज ड्यू टू द हाइपर इलास्टिक पोस्टीरियर अटैचमेंट, स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस आर देयर अलोंग विद मसल्स की आइसोमेट्रिक एक्सरसाइजेस। आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज होती है जिसमें मसल का जो लेंथ है वो सेम रहता है, जैसे कि हाउ वी कैन परफॉर्म इट इन आवर मास्टिकेटरी मसल्स, वी आस्क द पेशेंट टू ओपन हिज माउथ एंड विद द हेल्प ऑफ पाम, जस्ट पाम को अपनी चिन पे रख लो, ट्राई टू ओपन ओपन माउथ, तो होगा क्या कि विल पुट अ लॉट ऑफ प्रेशर एंड द पेशेंट पेशेंट में इट विल बी डिफिकल्ट फॉर हिम टू ओपन, तो उससे मसल की लेंथ सेम रही और थोड़ा मसल एक्टिविटी चालू हो जाएगा और उसके बाद हमें रिलैक्सेशन देना है। तो दीज आर द लिटिल लिटिल थिंग्स विच विल प्रोवाइड सम स्टिमुलस टू द मसल्स टू स्टे फाइन, टोनिसिटी मेंटेन रहेगी बेसिकली, फंडा है। रिपोजिशन करते हैं बिल्कुल जब सबलक्सेशन हो जाता है, और वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मैसेजिंग ऑफ मास्टिकेटरी मसल्स, जो हमने ट्रेपेजियस पे जो टेंडर या फिर ट्रिगर जोन्स देखे थे वहां मसाज करेंगे, वहां वी कैन डू ड्राई नीडलिंग ऑल्सो, दोज पीपल हु लर्न दिस ड्राई नीडलिंग स्पेशली द फिजियोथेरेपिस्ट दे आर वेरी गुड इन ड्राई नीडलिंग, जो आपका सोल ट्रिगर स्पॉट होता है दे डू वेरी फाइन नीडलिंग इन दैट विच कैन रिलीव द पेन। वी शुड नॉट ट्राई बिकॉज वी हैवंट लर्न्ड अप दिस थिंग्स, बट हाँ यू शुड नो दिस हेल्प्स अ लॉट, सो यू कैन हैव अ हेल्प ऑफ अ फिजियोथेरेपिस्ट in special strengthening exercises in such type of patients. So basically, hum ye sari cheez unke saath collab karke bhi kar sakte hain. If we don't have the equipments or we don't know the techniques, special techniques. Ya phir we can go for the massaging of the trigger, ya phir tender spots ya points. Jisse kya hoga, muscle mein blood flow badh jayega. Basically, hota kya hai ki jo bhi humare trigger points ban gaya hai muscles mein because of the एक्सेसिव कॉन्ट्रैक्शन, उसको मसाज करने से रिलीफ मिलता है, जैसे हमें नॉर्मल काफ मसल या फिर कोई भी एक्सरसाइज करने पे रिलीफ मिलता है, एग्जैक्टली द सेम मैकेनिज्म। एंड द बेसिक थेरेपी दैट इज फिजियो के बाद थर्मोथेरेपी ऑल्सो हैज द सेम फंडा, व्हाट गोज फॉर द अदर मस्कोस्केलेटल या फिर ज्वाइंट इश्यूज, कोल्ड थेरेपी, हॉट थेरेपी, कोल्ड एंड हीट हॉट ऑल्टरनेटिव बहुत अच्छा रिलीफ करता है। तो बेसिकली वो आराम देता कैसा है, आराम ऐसे देता है, जो कोल्ड थेरेपी होगा वो क्या करेगा, जहां सोर स्पॉट होगा, यहाँ पेन हो रहा होगा, वहां जैसे हम कोल्ड थेरेपी देंगे और कोल्ड स्प्रे भी दे सकते हैं, तो उससे क्या होगा, वहां जो नर्व का इंपल्सिस का ट्रांसमिशन नर्व एंडिंग्स तक रुक जाएगा और रुकने की वजह से पेन में थोड़ा थोड़ा रिलीफ मिल जाएगा, और साथ में वेजो कंस्ट्रक्शन भी करता है जो एक्ट कर सकता है एज अ एंटी इंफ्लेमेटरी। अब क्योंकि वेजो कंस्ट्रक्शन भी हो रहा है, नर्व कंडीशन रुक रहा है, बट हमें ब्लड सप्लाई भी अच्छी करनी है, तो व्हाट वी विल डू, वी विल गिव अ हॉट कंप्रेसेस All together, मतलब पहले हमने कोल्ड दिया फिर हॉट दिया, ऑल्टरनेटेड थेरेपी करनी है 15 से 20 मिनट दिन में कम से कम 5-6 बार, ठीक है। और पेन रिसेप्टर्स को हॉट कंप्रेसेस कैसे हेल्प करें, किसी भी वार्म क्लॉथ लिया उससे वी कैन गिव हॉट कंप्रेसेस टू द मसल्स और नियर द जॉइंट एरियाज, दिस ऑल्सो प्रोवाइड्स रिलीफ, ठीक है गाइज। तो अभी हमारा बेसिक्स डिस्कस हो गया, एजुकेशन किया है, ड्रग दिया, फिजियो समझ आ गया, थर्मो समझ आ गया, अब थोड़ा एडवांस थेरेपी है। फॉर एग्जाम्पल we bought a laser, so we'll ask the guy ki isme low level laser therapy ka module hai kya, kyunki uske liye probe alag hota hai, so this will help to help, matlab agar aapne dry needle nahi seekhni, physiotherapy se nahi seekhna, but hamare paas laser hai, so by using the probe of the laser, the head of the laser, we can provide this treatment to the trigger zones to provide immediate relief, it works wonders agar aapke paas hai, तो एनाल्जेसिक एंटी इंफ्लेमेटरी काम करेगा। और कैसे काम करता है, बेसिकली जब ये लो लेवल लेजर थेरेपी जाएगी, जस्ट इमेजिन लाइट गोइंग इनटू द मसल एंड इट स्टिमुलेट्स द माइटोकॉन्ड्रिया टू रिलीज एटीपीज, ठीक है, एनर्जी मॉलिक्यूल होता है। अब धीरे धीरे साथ में क्या होगा, एक्टिविटी चालू हो जाएगी और ब्लड फ्लो और लिम्फेटिक ड्रेनेज बेटर हो जाएगा उस एरिया का, तो उससे क्या होगा, धीरे धीरे मसल रिलैक्स हो जाएगी या जो उसका कॉन्ट्रैक्शन है वो कम हो जाएगा। तो दिस इज द गुड इमीडिएट help which the sore spot or sore area can get through these therapies. Aur tens bhi hai, tens unit lena hota hai, wo bhi ek electric nerve stimulation hai sirf, jo jahan conduction ho raha hai, jo pain ka conduction ho raha hai, usko through the probe of the this tens therapy, tens unit,
इट कैन हेल्प इन रिड्यूसिंग द पेन. अब और एक और पावरफुल, वेरी पावरफुल थेरेपी है मेडिटेशन, हिप्नोसिस एंड कॉग्निटिव बिहेवियर. ये जो थेरेपीज है ना, वी नेग्लेक्ट, वी जस्ट गिव प्रिस्क्रिप्शंस लाइक पेन किलर, हॉट एंड कोल्ड कंप्रेसेस, फिजियोथेरेपी भी नहीं बोलते हम पेशेंट को, हम एक्सरसाइज भी नहीं बोलते, हम लोग उनको कंसल्ट भी नहीं करते अच्छे से, बट दे आर वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज द एसोसिएटेड फैक्टर विल ओनली गेट एलिमिनेटेड इफ यू डू दिस टाइप्स ऑफ थेरेपी. एनी ट्रीटमेंट इज सक्सेसफुल इफ द पेशेंट gets a reassurance from the doctor, especially in stress type of condition or ye psychosomatic disorders jo bhi sare hote hain. To jo bhi ye orofacial pain hai, isme zaruri hai ye sari cheeze. Meditation will produce calmness, to muscles relax hogi, joint relax hoga. Hypnosis very important for selective and diffuse relaxation. And cognitive behavior therapy, it is a perception of knowing and interpretation. To ye choti choti therapy hai jo affect karti hai hamare main ट्रीटमेंट को, चाहे वो सर्जिकल हो, चाहे स्प्लिंट थेरेपी हो, चाहे फार्माकोलॉजिकल हो. तो ये सारी चीजें आपको जरूर अपनी प्रैक्टिस में ऐड करनी है व्हेनेवर यू हैव अ टीएमडी और ओएमडी पेशेंट. इज इट क्लियर गाइस? आई वांट टू हियर, इज इट क्लियर? शुड आई प्रोसीड टू द मेन टॉपिक ऑफ द डे? एवरीबॉडी इज वेटिंग फॉर द स्प्लिंट थेरेपीज. Yes, sir. Should I or should I not? Yes, sir. Yeah, great. Aha, usse pehle to ek do methods aur I'll add. Theek hai. Chalo, ab hume basic therapy pata chal gayi, magar kuch treatments hain jo aap learn kar sakte hain ek oral surgeon se or the surgeon who is into the TMD therapies and they have also had very good results. Theek hai. I'll just discuss very basic which we can think of learning. Or if we have lot of TMD patients, we can think of doing that by learning. Okay? So I'll not teach you how to do this, but I'll tell you the advantages which will give you a motivation to learn if you get the patients. Okay? So arthrocentesis naam se hi pata chalta hai ki hum lavaging of the joint karenge. So ye ek marking agency pre-tragus region mein hai, aur ye superior joint, basically single needle therapy bhi hoti hai. डबल नीडल थेरेपी भी होती है. वी पुट इट ऑन अ ज्यादातर ना ट्रांसलेटरी मूवमेंट्स अफेक्टेड होती है, तो हम सुपीरियर जॉइंट कैविटी में ये नीडल्स डालते हैं और इसके थ्रू वी लैवेज, वी डू वॉशिंग ऑफ द जॉइंट. ओके, नॉर्मली वी डू अ नॉर्मल सलाइन और अ रिंगल लैक्टेट सॉल्यूशन एंड फॉलोइंग द थेरेपी वी कैन डू अ स्टेरॉइड, हायलुरोनिक एसिड और पीआरपी जो आज की बहुत फेमस हो रहा है, प्लेटलेट रिच प्लाज्मा, इससे भी कर सकते हैं. तो द रिजल्ट्स हैव बीन इंप्रूव्ड, तो रिजल्ट्स बहुत अच्छे आ रहे हैं और जल्दी आ रहे हैं, क्योंकि कोई भी हम अलग जो भी अदर देन ये मैनेजमेंट कर रहे हैं उस पे रिजल्ट्स तो आते हैं बट इतनी जल्दी नहीं आते जिसके जो हमारे इंस्टेंट आ जाते हैं. बट सम पेशेंट्स आर नॉट विलिंग फॉर सच टाइप ऑफ ट्रीटमेंट. बट हाँ, जो पेशेंट आपके पास आते हैं, डॉक्टर साहब कुछ भी करते हो, मैं ठीक करते हो, यू कैन थिंक ऑफ सच टाइप ऑफ प्रोसीजर्स. वुड यू लाइक टू लर्न दिस, व्हाट द इफेक्ट इट पुट्स ऑन द जॉइंट? तो बेसिकली जैसे भी किसी भी चीज का लवाज करते हैं, क्लीन करते हैं, तो करेगा क्या वो तो एक चीज और मैं बताता हूं आपको इसी टेक्निक के बारे में. ये तो इसमें दो नीडल्स इसलिए ली गई है कि एक से हम विल पुट द सॉल्यूशन और अदर से वो निकल जाएगा, और कभी कभी हम सिर्फ एक ही नीडल डालते हैं, उसी से सॉल्यूशन जाता है, उसी से निकलता है. तो डिपेंडिंग ऑन द सर्जन्स चॉइस. तो बेसिकली कर क्या रहा है ये फ्लैशिंग जो हमने करी जॉइंट के अंदर, जस्ट इमेजिन इन द जस्ट अबव द डिस्क वी आर डूइंग दिस प्रोसीजर. तो वो क्या करेगा, जो भी इन्फ्लेमेटरी कंपोनेंट्स है उसको वॉश कर देगा. ठीक है, क्योंकि पहले तो हमने सलाइन या लिंगल एक्टेट से करा, उसके बाद हमने स्टेरॉइड से भी करा जो पोटेंट एंटी इन्फ्लेमेटरी है, हायलुरोनिक एसिड से करा विच ऑल्सो हैव अ वेरी गुड इफेक्ट, एंड पीआरपी जो कि ग्रोथ फैक्टर है. तो ये क्या करेंगे, ये पहली चीज तो फ्लश करेंगे सारे इन्फ्लेमेटरी कॉम्पोनेंट्स. ठीक है, फिर जो भी लूज पार्टिकल्स जॉइंट में आ गए हैं, क्योंकि इतना हमने वियर एंड टियर ऑफ जॉइंट्स पढ़ लिया, वियर एंड टियर ऑफ डिस्क पढ़ लिया, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लूज पार्टिकल्स भी बन जाते हैं जो इरिटेट करते हैं जॉइंट को. और एडहेशंस की मैंने बात करी थी, एडहेशंस क्या था कि जो हमारा डिस्क है वो एडहेर हो रहा है जॉइंट कैविटी से, सुपीरियर जॉइंट कैविटी से या फिर सुपीरियर आर्टिकुलर सर्फेस से, मतलब वो चिपक रहा है. तो उसमें जब हम ये इरिगेशन वाला प्रोसेस करते हैं, तो उसमें जब ये पॉजिटिव प्रेशर जाएगा, इस पॉजिटिव प्रेशर से उस एडहेशन को खुलने की थोड़ी आजादी मिलेगी. तो
ये भी एक बहुत अच्छा बेनिफिट है इस थेरेपी का. एंड आई विल टेल यू एडेशन कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे स्पेसिफिकली बाय पेशेंट्स क्लिनिकल सिम्टम्स. आई विल एक्सप्लेन यू विद द डायग्राम. ठीक है. और फाइनली इट विल ऑल्सो हैव अ वेरी गुड इफेक्ट, वेरी वेरी पावरफुल इफेक्ट ऑन अलाइनमेंट ऑफ द डिस्क और अलाइनिंग द डिस्क विच इज डिस्प्लेस्ड. क्योंकि जब हम ये सारे कॉम्पोनेंट्स डालते हैं तो कभी कभी रिलैक्सेशन मिल जाता है, इंफ्लेमेटरी कॉम्पोनेंट चले जाते हैं और द डिस्क टेंड टू कम बैक. Not in every cases. So those who are practicing this, they have found good results. ठीक है. और जो solution use करना है मैंने बता ही दिया. तो आपको ये पता लिया कि हाँ कुछ minor surgical procedure है which we can go through. और हाँ किसी को TMD में mastery करनी है तो learn this surgical arthroscopy, जिसपे हम जैसे endoscopy से कोई भी cavity को देखते हैं. वैसे ही इस एंडोस्कोपी जो आर्थ्रोस्कोपी है इससे वी कैन सी द जॉइंट कैविटी एंड वी कैन आल्सो परफॉर्म प्रोसीजर्स. वेरी वेरी फाइन इंस्ट्रूमेंट्स आर देयर एंड वी कैन रिमूव द एडेशंस, वी कैन पुल द डिस्क बैक, वी कैन डू अ लिटिल रिपेयरिंग और कंटूरिंग ऑफ द डिस्क. देयर आर द फ्यू थिंग्स व्हिच वी कैन थिंक ऑफ डूइंग. और ये बहुत कम लोग करते हैं तो इसीलिए इट्स अ स्पेशलाइज्ड प्रोसीजर. ठीक है. तो बट हम ये सारी चीजें हमें पता होनी चाहिए बिकॉज वी शुड नो इफ वी आर नॉट एबल टू ट्रीट द पेशेंट एंड वेयर वी शुड एटलीस्ट टेल द ट्रीटमेंट प्लान टू द पेशेंट एंड देन ही कैन गो टू द स्पेशलिस्ट. मगर आप जो मेन चीज हम फोकस करेंगे कि आप लोग कैसे अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस में यू कैन मैनेज. ठीक है. ये सारी थेरेपीज तो हैं जो इनिशियल चार स्टेप्स बताए, कोल्ड थेरेपी, फिजियोथेरेपी, एश्योरेंस टू द पेशेंट, फार्माकोलॉजिकल थेरेपी, टेंस और ये आपका लो लेवल लेजर थेरेपी, ये है. ठीक है. इनके साथ क्या आप अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में कर सकते हैं, नाउ वी विल स्टार्ट विद. ओके. तो स्टेज वन क्या था? हेल्दी जॉइंट, मतलब थोड़ा बहुत पसल पेन है. रिमेंबर अबाउट टंकेश्वरी, शी इन हर 13 इयर्स ऑफ एज शी वाज वेरी हैप्पी एंड शी वाज डूइंग गुड इन स्पोर्ट्स, बट शी वाज putting some trauma to her joint, micro trauma to her joint by chewing gum. ठीक है. तो उस patient में जैसे अगर muscle pain हुआ तो हम क्या कर सकते हैं, और आपको पता चल गया कि वो occlusion से related है या फिर over activity of the muscle से related है, because we are now good enough to do examination of the patient through the all the steps which we studied. ठीक है. तो उसमें ये नई चीज मैं बताऊंगा, anti-A deprogrammer होता क्या है. anti-A deprogrammer कुछ नहीं है, it's a jig. Just show the photo there. ये जिग है छोटा सा. ठीक है. एक एंटीरियर जिग है जो आप एक्रिलिक से भी बना सकते हैं. और व्हाट इट विल डू, इट विल प्रिवेंट द ऑक्लूजन ऑफ द पोस्टीरियर टीथ एंड अलाउ द पोस्टीरियर टीथ टू बी इन डिस ऑक्लूजन स्टेट. रिमेंबर गाइस, व्हेन वी वर स्टडीइंग ऑक्लूजन व्हाट आई टोल्ड यू टू लेट योर लोअर इंसाइजर एज टच द अपर इंसाइजर एज. तो व्हाट हैपेंस, आपके पोस्टीरियर टीथ डिसक्लूड हो जाते हैं, स्पेशली इफ यू हैव अ गुड बाइट. डीप बाइट में तो बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से हो जाएंगे. अगर हाँ एज टू एज है तो नहीं होंगे, क्लास थ्री है तो नहीं होंगे, ओपन बाइट है तो मतलब ही नहीं है. ठीक है. तो ये चीज से हाउ वी कैन हेल्प द पेशेंट, वी कैन हेल्प द ऑक्लूजो मैंडिबुलर डिसऑर्डर्स. मैं लास्ट 5 क्लासेस से ऑक्लूजो मैंडिबुलर डिसऑर्डर्स कह रहा हूँ. तो वॉट इज हैपनिंग, हमें ये तो बता दिया ये डिसऑर्डर ये है, ये ऐसा है, हमारे मसल पेन हो रहा है, हेडेक हो रहा है, नेकेक हो रहा है. मगर डायग्नोस के साथ साथ अपना डायग्नोसिस का कंफर्मेशन पहली चीज, एंड बिफोर स्टार्टिंग एनी ट्रीटमेंट फॉर दिस, अगर डेंटल रिलेटेड है, क्राइंग गाइडेंस लाना है आपको, या फिर ग्रुप फंक्शन हटाना है, या फिर ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट प्लान कर रहे हो, या फिर टूथ का थोड़ा कॉन्टूरिंग कर रहे हो कि क्राइंग गाइडेंस लाने के लिए, या फिर यू आर डूइंग सम रिहैबिलिटेटिव प्रोसीजर, चाहे माइनर हो चाहे मेजर हो, वी हैव टू यूज दिस अप्लायंस. दिस विल help you to diagnose it is a pure OMD, because OMD में muscles involved है occlusion की वजह से. और जैसे ये step करोगे आप, patient को within a day most of the time, अगर बहुत chronic condition नहीं है, patient will have relief in the symptoms of OMD, that is muscular pain में आराम मिलेगा. Are you connecting guys? Why? Because only the anterior teeth are contacting, the posterior teeth are not contacting. When the posterior teeth are not contacting, the proprioception to the brain is not going and the muscles are getting relaxed. So relaxed muscles अच्छी है, contracted muscle अच्छी है. Unmute कर सकते हो आप लोग, because
रिलैक्स या बिकॉज हाँ या रिलैक्स तो इससे हमारे अभी जाहिर सी बात है फुल डे तो पहन नहीं सकता ना पेशेंट, ज्यादातर नाइट ग्राइंडर्स होते हैं तो उसको रात को पहनने के बोलेंगे पेशेंट को, और जो दिन में जिसको पता नहीं चलता दिन में भी पहन सकते हैं, बट स्पेशली इट इज फॉर नाइट ओनली, क्योंकि दिन में विल टेल हिम विल गाइड हिम हाउ ही कैन प्रिवेंट क्लेंचिंग, ठीक है? तो दिस विल प्रिवेंट द फॉर एग्जांपल रात को हमारे पास कोई कंट्रोल नहीं होता, रात को जो हमारी कॉन्ट्रैक्टेड मसल्स रिलैक्स हो जाएंगी तो सुबह जब हम उठेंगे वी फील फ्रेश. रिमेंबर इन द हिस्ट्री आई वाज टेलिंग यू हैव टू आस्क द पेशेंट whether do you feel fresh or relaxed when you wake up. If he says no, that means the muscle component is acting. Either he's a flexor or night grinder, whatever, which is causing the muscles to contract. Ya fir groove function hai usme. To isse kya hoga? Wo relaxed rahega. So within a day or two or maximum for a week, we can find out the reason and then go for the treatment. Treatment kya hoga bhai ki aapko occlusion mein jo interferences hai wo hatane hai. Theek hai? बेसिकली सेंट्रिक रिलेशन में लाना है पेशेंट के जॉस को, और इससे हम सेंट्रिक रिलेशन में ला सकते हैं क्योंकि इसको पहनने से उसकी सारी मसल्स रिलैक्स हो जाएंगी. जब सारी मसल्स रिलैक्स हो जाएंगी तो जब आप बाइट रिकॉर्ड लोगे, मतलब कि आई एम जस्ट गिविंग अ ग्लिम्स विद दिस अप्लायंस, नॉट ओनली ई विल हेल्प योर ऑक्लूजियोमेंडिबुलर डिसऑर्डर्स पेशेंट, इट विल हेल्प यू टू अचीव फर्स्ट स्टेप ऑफ फुल माउथ रिहैबिलिटेशन ऑफ टेकिंग अ सीआर बाइट, दैट इज सेंट्रिक रिलेशन बाइट. आर यू विद मी गाइस? बिकॉज अगर आपको किसी भी दांत के ऑक्लूजन को ट्रीट करना है तो हमें आइडियल सीआर पे लाना पड़ेगा, बोन टू बोन रिलेशन, कॉन्डाइल इन द मोस्ट प्रेजेंट पोजीशन विद द आर्टिकुलर सरफेस. जब हमारी सुपीरियर टेरिगॉइड और सारी एलिवेटर मसल्स रिलैक्स होंगी तब इसमें पहनने से वो रिलैक्स हो जाती है, तो फिर जो भी हम बाइट लेंगे वो आइडियल होगी, और उसके अकॉर्डिंग वी कैन प्लान ऑन एन आर्टिकुलेटर ऑफ what to do with the patient. That is अलग टॉपिक है पूरी, बट हाँ आपको एक आइडिया दे दिया मैंने कि फुल माउथ जाने से पहले ये लगाएंगे तो हमें occlusion mandibular disorders का भी पता जाएगा और CR record करने में help मिलेगी. Are you connecting with me? Should I proceed now? Yes. Everybody is clear? Because we are not taught in final years. Most of the students, doctors who were with me during last 2-3 years, I would have discussed this topic. तो बेसिकली ये हेल्प कैसे कर रहा है? हेल्प ये तो सबको समझ आ गया, मसल रिलैक्स हो रही है तो हेडेक भी कम होगा, ओके, बैकएक भी कम होगा, हमें पता चल गया टीएमडी उसमें बैकएक्स नेकएक्स होते हैं, स्लीप रिलैक्स होगी, हाँ बिल्कुल होगी क्योंकि रात को ब्रक्सिंग नहीं कर पाएगा, और एलिवेटर मसल रिलैक्स, टीएमजी क्लिक में आराम मिलेगा, बिल्कुल मिल सकता है क्योंकि जो हमारा डिस्क डिस्प्लेसमेंट है वहां कहीं ना कहीं थोड़ा मसल कॉम्पोनेंट भी इन्वॉल्व है, जो हमने कल उसमें डायग्नोसिस पार्ट या फिर इंटरनल डिरेंजमेंट में डिस्कस करा था, हर एक प्रॉब्लम में मसल इन्वॉल्वड है, ओके. सीआर रिकॉर्ड इन एफएमआर, ठीक है, सेंट्रिक रिलेशन रिकॉर्ड, बिकॉज़ व्हेनेवर वी डू अ फुल माउथ रिहैबिलिटेशन ईदर विद कंपोजिट ईदर बाय जस्ट कंटूरिंग द टूथ, वी कैन आल्सो डू एफएमआर इन यंग पेशेंट्स वेयर द एनाटॉमी हैज नॉट लॉस्ट, जस्ट बाय डूइंग अ लिटिल कंटूरिंग ऑफ द कस्प एंड फोसास, ठीक है. तो इन दैट केस आल्सो वी हैव टू फर्स्ट एग्जामिन दिस कंडीशन इन अ आर्टिकुलेटर दैट इज अ सेमी एडजस्टेबल आर्टिकुलेटर, and then we can proceed with the all the procedures, and very very important, rule out true TMDs, theek hai, ye OMD ke liye bana hai, theek hai, remember it is not for the true TMDs. True TMD matlab joint pain, pura disc displace ho gaya, matlab without reduction, perforations ho gayi, disc pain, disc mein adhesions ho gayi, internal derangement of joints, ye matlab proper TMD wale symptoms hai, unke bare mein baat ho rahi hai, not in the initial clinical stages, which I consider is reversible. I'll consider कि वो इससे ठीक हो जाए, ठीक है? तो basically अब हम आते हैं stage two with reduction. तो इसमें जैसे हमने पढ़ा कि indication TMJ click में, इसमें भी ये help करेगा, और ये इसमें अभी तक तो पिछले वाले case में जिसमें सिर्फ muscles involved थी उसमें वो muscles को relax कर रहा था, and then he could proceed with the treatment in treating occlusion, ठीक है? अब इसमें डिस्क में थोड़ा बहुत चेंजेस आ गया तो डिस्क में ही हेल्प करेगा एज अ थेरेप्यूटिक स्प्लिंट, ठीक है, कैसे आई टेल यू, और स्पेशली एट नाइट क्योंकि कुछ पेशेंट्स इस स्टेज में नाइट ग्राइंडर बन जाते हैं, एंड आई नो वेरी क्लोज पीपल टू बी हु आर हैविंग दिस कंडीशन, आई हैव एडवाइज्ड देम बट दे डोंट वेयर. तो एंटीरियर डीप्रोग्रामिंग स्प्लिंट एक्ट्स एज अ थेरेप्यूटिक स्प्लिंट टू द पेशेंट्स हु हैव क्लिक. थेरेप्यूटिक कैसे होगा, उसको आगे होने में प्रिवेंट करेगा क्योंकि रात भर सारी मसल्स रिलैक्स नहीं, और स्पेशली रात को बिकम अ ब्रक्सर और
नाइट ग्राइंडर्स, इट इज वेरी वेरी कॉमन, ठीक है, तो इस चीज में हेल्प करेगा। तो अभी तक जो हमने पढ़ा था ना वो शॉर्ट ड्यूरेशन का था, एक दिन, दो दिन, एक हफ्ता, मतलब मैक्सिमम तो चलेगा ये। मगर अब फॉर एग्जांपल कोई क्लिक वाला पेशेंट है जिसको हम लॉन्ग टर्म के लिए दे देते हैं रात को पढ़ना, एज अप्लायंस, एज अ प्रोटेक्टिव अप्लायंस बेसिकली, और अगर उसने सारे इंस्ट्रक्शंस माने, हमने करेंट गाइडेंस दे दिया, दिन भर भी वो क्लेंस नहीं कर रहा, तो देयर आर चांसेस दैट डिस्क व्हिच हैज डिस्प्लेस्ड कैन कम बैक, क्योंकि हम सारी मसल्स को रिलैक्स कर रहे हैं, वी आर नॉट पुटिंग एनी प्रेशर ऑन द जॉइंट, तो टेंडेंसी है कि बॉडी उसको रिकवर कर जाएगी, बट थोड़े चांसेस कम होते हैं, बट हाँ इनिशियल स्टेजेस में डेफिनेटली इट कैन। तो उस केसेस में जब हमें लंबे समय तक देना है और बार बार पेशेंट को छोटा सा अप्लायंस होल्ड करने में दिक्कत है और उसको हम रीलाइन करते हैं बेसिकली, तो होता क्या है उसमें, हम एक ये आप देख रहे हो एक हार्ड शीट है विच वी गिव पोस्ट ऑर्थो, एक हार्ड शीट दे देते हैं एज अ नाइट गार्ड, वेरी कॉमन, बिकॉज कॉमनली वी कॉल दिस एज अ नाइट गार्ड, इट इज अ हार्ड स्प्रिंट एंड वी कैन एड एक्रिलिक ऑन इट एंड देन वी कैन पुट इन द पेशेंट्स माउथ एंड द पोस्टीरियर टीथ शुड नॉट कॉन्टैक्ट। तो यही चीज आप इमेजिन करो, हमने पेशेंट के मुंह में लगा दिया है और पेशेंट के पीछे दांत कॉन्टैक्ट नहीं कर रहे, क्योंकि अडेप्टेबिलिटी रहे, आराम से वो अटका रहे, लंबे समय तक पहनना है, तो हम ये मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, ठीक है, इज इट ओके? Do you want to know how to make this appliance? Yes, sir. Okay. So, बहुत सिंपल है, अगर आप दो चीज से बना सकते हो, अगर वैसे तो इसके वो आते हैं जिग्स आते हैं MIK के स्टोर्स पे, डॉक्टर मोइस के स्टोर्स पे अराउंड 700 का। अदरवाइज व्हाट यू कैन डू इफ इट इज डिफिकल्ट टू गेट दैट स्प्लिंट और यू वांट टू टीप द पेशेंट सेम डे, तो व्हाट यू कैन डू, मेक अ एक्रिलिक बॉल, ठीक है, उसको सेमी रबरी स्टेज में ले जाके, और बेटर है कि इंप्रेशन लो पेशेंट का, ऑन द कास्ट मेक दिस जिग, ठीक है, एंड मेक दिस जिग इन सच अ वे, क्योंकि माउथ में एक्रिलिक थोड़ा पेशेंट को इरिटेट करेगा, यू द लोअर टू वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज कि लोअर आर्च शुड कॉन्टैक्ट दिस जिग, स्पेशली द लोअर इंसाइजर एज ऑब्वियसली should contact the jig perpendicularly. There should be a direct contact. ऐसा नहीं कि कोई दांत contact है, कोई नहीं हो रहा है, या फिर टेढ़ा contact हो रहा है. It should be a flat contact. तो basically हमारा main aim है कि ये flat रहे. अगर आपने ये appliance ले लिया, ये anti-ITSS appliance है, मतलब nociceptive trigeminal inhibition tension suppression system. इसका इतना बड़ा नाम है ये appliance जो हमारा. You can Google it. NTITSS appliance, which is an anterior deprogrammer. क्योंकि muscles को deprogram करता है. हमारी muscles basically क्या हुआ है? Because of the bruxism or due to clenching or due to chronic trauma to the joint, muscle traumatized हो गई है और उसने एक नया program, नया muscle engram choose कर लिया है. तो इससे relax होने के बाद वो deprogram हो जाती है, वो अपनी relaxed stage में चली जाती है. तो this is the thing which you can do. And the name is NDITSS. Now you can do with the acrylic button also. You can just ask for the NDITSS. और उसको आप patient के mouth के हिसाब से reline कर सकते हो किसी भी चीज़ से. एक bite registration paste आता है of 3M और other companies also DMGK. You can do with that. ठीक है? तो this is a simple mechanism. क्योंकि ये ADD और जब आपको लंबे समय तक देना है patient के सबसे simple lab को दिया. उसको बोला कि ये आप बना के दो शीट, वेरी इजीली ही विल मेक, और इट शुड बी एटलीस्ट 2 millimeters, एंड देन टेक अ बॉल ऑफ एक्रिलिक, ऐड ऑन द सरफेस एंड पुट अ फॉक्स प्लेन। फॉक्स प्लेन से क्या होगा, जो अपोजिंग टूथ बिल्कुल फ्लैट कॉन्टैक्ट होंगे, ठीक है, एंड इट शुड, जैसे जैसे एक्रिलिक हार्ड होगा इट शुड कॉन्टैक्ट, और जैसे कॉन्टैक्ट है यू कैन पुट दिस प्लेट इन हॉट वाटर एंड देन यू कैन रीकन्फर्म। बट सबसे इंपॉर्टेंट पता है क्या स्प्रिंट का, क्योंकि आप क्लिनिकल में जब प्रैक्टिस करोगे देख लेना, सिर्फ इसी पोजीशन में नहीं चेक करना आपको, आपको देखना है पेशेंट प्रोट्रूसिव मूवमेंट करेगा, पेशेंट लेफ्ट राइट करेगा, और सारे कॉन्टैक्ट्स में नन ऑफ द पोस्टीरियर टीथ शुड कम इन कॉन्टैक्ट। अगर कोई भी पोस्टीरियर टीथ कॉन्टैक्ट हो गया, डू यू फील एनी एलिवेटर मसल्स विल रिलैक्स इफ एनी पोस्टीरियर टूथ इज कॉन्टैक्टिंग, प्रोप्रिओसेप्शन, नो, ब्रेन मसल, तो ये जो है ये मतलब अगर पीछे वाला दांत किसी भी पोजीशन में कॉन्टैक्ट हो गया, अगर पेशेंट ने फॉरवर्ड करा, लेफ्ट राइट करा, तो इट्स ऑफ नो यूज। So you have to check, you have to make the implants in such a way. Yeah. So
we are now okay with occlusio-mandibular disorders finally. Okay. और हम क्लिक वाले पेशेंट को भी ट्रीट कर पा रहे हैं. And you can charge whatever you want, okay? Because you are treating this patient, which usually people don't treat. And obviously he'll get help because he'll not turn into the story of Tankeshwari कि क्रोनिक हो के आप पेशेंट को काउंसिल भी करोगे. जो मैंने कॉमन अभी आपको ट्रीटमेंट बताया था वो हर एक पेशेंट को करना है. एटलीस्ट क्लिक के लिए भी उसको अगर आपने अवेयर कर दिया, श्योर कर दिया उसको सिम्टम्स है नहीं, जो पेशेंट मानते नहीं है उनको बोलो ठीक है सर देखना एक टाइम बाद ये क्लिक चले जाएगी और आपको कुछ सिम्टम्स आएंगे, एक भविष्यवाणी कर देना. और चाहे 5 साल, चाहे 2 साल, चाहे 20 साल, वो याद रखेगा जब उसको दर्द हुआ, क्योंकि आप पहले बंदे हो जिसने उसको गाइड करा इस चीज के लिए. तो कहीं नहीं जाएगा, चाहे आप इसके इस अप्लायंस के 5,000 से 50,000 भी लोगे, because you were the one who told him before and he didn't listen and this happened. Okay, so patient ko bol do and haan bolo sir duration kab tak pehnana hai patient ko, ye to therapeutic hai na, night phase de do agar wo night grinder hai but getting it click hai, basically it's a therapeutic appliance kyunki hum injections to denge nahi patient ko, symptoms nahi hai, usko bolo aapke click start ho gaya, matlab disc dysphase ho gaya, theek hai. Ab aap लॉन्ग रन में क्या है, अगर आप ब्रक्सर हो जो आपको पता नहीं है शायद, आप ऑब्जर्व कर लेना, या कुछ भी हो, अगर ये अप्लायंस रात को पहनोगे तो रात को ना आपकी सारी मसल्स रिलैक्स होगी और आपकी जो प्रॉब्लम्स है वो आगे जाके लंबे समय तक नहीं रहेगी. एंड देन यू कैन रिकॉल हिम एवरी 3-3 मंथ्स, मे बी वो उसकी हैबिट छूट जाती है, यू कैन देन थिंक ऑफ अवॉइडिंग इट. मतलब फॉलो अप जरूरी है ऐसे कंडीशंस में ना. कुछ कुछ पेशेंट्स में कंट्रोल नहीं है क्योंकि देयर अप्लायंसेस आल्सो हैव सम स्टिमुलस की ब्रेन के थ्रू वो ग्राइंडिंग हैबिट कम हो जाती है. Especially the splits when we'll be studying. मैंने बोला ना clicking में patient को अभी ही काफी लोगों ने जब palpate करा होगा अपना joint clicking हो रही है but they're living their life normally, okay. But हाँ if they don't want कि long run में वो click गायब हो जाए और without reduction हो जाए तो we can use this as a therapeutic. क्योंकि आप injections तो दोगे नहीं या massage वसाज, मतलब जो basic therapy at least you can go with that. It's a very basic thing. ठीक है? Okay. Going towards the deeper part of the management, that is without reduction. Now comes the story of occlusal splints. So now the session is about to get over. We'll start this topic after a fresh 5 minutes break and we'll reveal all the splints and how you can start giving these splints in your routine practice. Okay? I'll end the session. We'll press on the link exactly after 5 minutes and we'll join again. Okay. Hi, Edward.